जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों आज 18 तारीख 11वां महीना 2024 तो अल्हम्दुलिल्लाह रईस भाई के पास आया हूं तो वीआईपी कलेक्शन आया है 2025 की कुर्बानी के लिए। तो वीआईपी जानवर नज़र आ रहे हैं। तो इंशाल्लाह शुरू करते हैं अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करेंगे। जिससे भी लेते हो तसल्ली करके लो, आजकल फराडगिरी बहुत हो रही है। बहरहाल जिससे भी लेते हो पहले वीडियो कॉल पर जानवर देखो अगले बंदे के पास है या नहीं है। अगर है तो फिर भी तसल्ली करें, जान पहचान करें, जिससे उसके पहले जिस कोई ताल्लुक वाला बंदा हो उससे पहले रब्ता करें, फिर उससे पैसे लगाएं। और जिनकी हम लोग वीडियो बनाते हैं वो क्लियर बंदे होते हैं क्योंकि वो व्यापारी लोग होते हैं। तो इंशाल्लाह शुरू करते हैं जी दोस्तों। तो माशाल्लाह सबसे पहले वीडियो स्टार्ट किया रज़ाक भाई की। सबसे माशाल्लाह दो बच्चे वीआईपी नज़र आ रहे हैं। मुंडे हैं क्या ये? नर मादी है क्या ये? दोनों नर मादी बच्चे। बकरी का चड्डा देखें ज़रा माशाल्लाह, खूबसूरत देखें बकरी की माशाल्लाह। पूरी बकरी गुलाबी है दोस्तों। दांतों में कितने? दांतों में चार। बकरी की खूबसूरती देखें, वजन देखें, दुम की उठान, हर चीज़ में ओके दोस्तों। बच्चे छोड़े नीचे और रात इसके अपने बच्चे हैं दोस्तों। ये देखें दोस्तों, बकरी का चड्डा देखें, थन की खूबसूरती देखें, कोई मस्से वगैरह भी नहीं है, बिल्कुल ओके है दोस्तों। देखें डिमांड भी रज़ाक भाई ऐसा बताएं कि दिल खुश हो जाए। तो इंशाल्लाह ऐसे बताऊंगा 2 महीने का सिर्फ बच्चों के पैसे 60,000। 60,000 माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों। 60,000 में अच्छा डिलीवरी आपकी फ्री नहीं है मेरे ख्याल से? नहीं, डिलीवरी फ्री नहीं। कराची में जो ये रक्शे का किराया देना पड़ेगा और तकरीबन पंजाब वालों, पेशावर, क्वाड जहाँ भी दोस्त वीडियो देख रहे हैं उनको पड़ेगी 65,000 में कार्गो के साथ। 65,000 में कार्गो के साथ पड़ेगी। किसी दोस्त को चाहिए 60,000 रुपये कराची वालों के लिए और 65,000 जो कार्गो रेल का लगेगा उसके साथ। बच्चे छोड़ दे नीचे। ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह, सिर्फ और सिर्फ 65,000 में किसी दोस्त को चाहिए। इसके लिए रब्ता करें, स्क्रीन पर नंबर लिखा हुआ है, जल्द से जल्द रब्ता करें। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों चड्डा देखें बकरी का माशाल्लाह। एक होता है टूटा हुआ छूटा हुआ चड्डे वाला, मगर देखें बिल्कुल रेशम है रेशम दोस्तों। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, उनका भी दीदार कराते हैं जी दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह आज रज़ाक भाई ने एक पट्ट लाई है यार, जवाब नहीं है दोस्तों। जिसका कदर आजकल कलर का चल रहा है वही कलर माशाल्लाह रज़ाक भाई ने, मगर पहला बच्चा दे रही है। पट का चड्डा भी दिखा देता हूँ। पहले बच्चे पे चेहरा देखें पट का यार। अगर ये किसी खिलाड़ी के पास होती तो इसकी डिमांड भी वो होती कि मैं क्या बताऊँ, मगर इंशाल्लाह रज़ाक भाई ने मुझे कहा है कि वो शौक कराऊंगा। शौक की नज़र आगे चला है इसको। ये देख लें दोस्तों, पट की खूबसूरती खाली देखें यार, जवाब नहीं है दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह। दांतों में कितने रज़ाक भाई? दांतों में चार, मगर दोस्तों जोबन में पट है। वाकई जोबन में पट लग रही है माशाल्लाह दोस्तों। वीआईपी पट है। पहला बच्चा छोड़ो छोड़ो छोड़ो, कहाँ से छोड़ दो, आकान की आदत ही नहीं है पट को माशाल्लाह। ये देख लें दोस्तों। अच्छा रज़ाक भाई डिमांड भी ऐसा बताएं कि दिल खुश हो जाए। ऐसे बताऊंगा अभी तो ये बच्चे नहीं है, बच्चों के पैसे इंशाल्लाह दूंगा सिर्फ 70,000। 70,000 भाई 70,000 में मैं तो बोल रहा हूँ कम से कम ये 90 लाख बोलता हूँ, मगर बच्चों के पैसे इंशाल्लाह। बिल्कुल मैं तो समझा लाख बोलता हूँ, मगर चलो 70,000 बता दिए। मगर पट का जवाब नहीं है दोस्तों। ज़रा खुला छोड़ें पट को ज़रा, क्योंकि खुले में बहुत पट माशाल्लाह मज़ा दे रही। देखें दोस्तों खूबसूरती देखें दोस्तों। ओए ओए दोस्तों यकीन करो दिल खुश हो गया पट को देखकर माशाल्लाह। देखें दोस्तों चेहरा देखें, सींग देखें, जलेबी सींगों में। ये देख लें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 70,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें तो रही है। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, उसका भी दीदार कराते हैं आप दोस्तों। सही जी दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह एक वीआईपी जोड़ा आया है नागरा में। रज़ाक भाई के पास वीआईपी जोड़ा आया है नागरा में दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए। ये वाला नर है। दांतों में कितना है ये? दांतों में 2 है। ये दांतों में 2 है। ये पट 4 है। दांतों में 4 पट और लगी हुई है, खाली है? ये अभी खाली है। अच्छा इससे समझो लग रही है दोस्तों। जो भी जोड़ा लेगा उसका फ़ायदा है दोस्तों, किसी की मोहताजी करनी नहीं पड़ेगी, क्योंकि चीज़ ही ऐसी है कि दिल देखकर दिल खुश हो जाए, ऐसा चीज़ है दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा दोनों का डिमांड ऐसा बताएं रज़ाक भाई, एक ही घर में चले जाए। ऐसे बताऊंगा और किसी और के पास होता तो ये समझो एक का कीमत बोलता, लेकिन मैं दोनों का बोलूँगा बस 1,25 दोनों का। जी हाँ दोनों का भाई 1,25,000 डिमांड है। किसी दोस्त को चाहिए। नागरा का जोड़ा है वीआईपी, ये कमांडो ब्रांड में नायाब चीज़ है दोस्तों। और इसके साथ ये नागरा पट मिल रही है। तो रही रज़ाक भाई कोई डिमांड है, कुछ ज़्यादा नहीं है? डिमांड तो ज़्यादा नहीं है। चलो आपकी मोहब्बत में 10,000 रुपये, दोनों में 5,000 रुपये समझो 1,15,000 दोस्तों। बस देर नहीं करें, 1,15,000 में जोड़ा है। जो भी लेगा किराया उसके ऊपर किराया
वो खुद ही देगा। वो किराया अलग से लगा। जो भी दोस्त लेगा किराया 1,15,000 में जोड़ा है दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें, देर नहीं करें दोस्तों। आज खूबसूरत जोड़े दिखा रहे हैं आपको, माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों। दोनों का 1,15,000। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए भी जल्द से जल्द रब्ता करें। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, उनका दीदार करते हैं। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह एक पटेरी बकरी आई है, गब्बन है माशाल्लाह। कितने महीने के रज़ान भाई? ये 3.5 महीने की। 3.5 महीने का। अच्छा, ये दांतों में कितने हैं? दांतों में 4। दांतों में 4 है दोस्तों। ये उन दोस्तों के लिए सही है जिनका सफ़र ज़्यादा है। चीज़ एक नंबर है। 3.5 महीने की गब्बन है, तकरीबन 1.5 महीना निकालेगी और भी, मगर गब्बन की गारंटी है। दांतों में कितनी बताई? दांतों में 4,000। चला खुला छोड़न को जरा, ताकि दोस्त जिससे भी लेते हो तसली करके लो दोस्तों। जान पहचान तसली। आजकल डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान की लोकेशन से बचे, वहाँ पे बहुत फराटगिरी हो रही। चीज़ किसी और की होती है और ये आप लोग अपनी एड लगा के लोगों को ब्लैकमेल करते हैं। वो खुदारा बचें, अपने बच्चों की रोज़ी किसी और के वाले। अच्छा, ये है कि देने वाला रेट बताएं कितने? बिल्कुल देने वाला इंशाल्लाह रेट है 42,000। 42,000 दोस्तों। देर मत करें, 42,000 में VIP ऑफर है माशाल्लाह। 3.5 महीने की गबन है, 1.5 महीना निकालेगी। 2 बच्चे आ गए अगर VIP कलर में, तो यकीन करो आपके पैसे बिल्कुल कुछ भी नहीं है, समझो 42,000। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, उसका भी दीदार कराते हैं। इधर चले जाने दे। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, यकीन करो जोड़ा आज रईस भाई ने लाया है माशाल्लाह। इसका कलर तो देखें यार, एक ही कलर में दोस्तों। पता नहीं चल रहा है कौन सा वाला कौन सा है, कौन सा वाला कौन सा है, मगर एक ही माँ के बच्चे दोनों खस्सी है। दोनों खस्सी। अच्छा, दांतों में खीर है ये? खीरे 10 महीने के। ओए ओए यार, आज तो यकीन करो दिल खुश हो गया चीज़ देखकर दोस्तों माशाल्लाह। जिसको भी अल्लाह ने साहिब हैसियत किया है दोस्तों, देर मत करें। रेट पूछते हैं रज़ाक भाई से कि रेट क्या है? ऐसे बताऊंगा अल्लाह को, कम से 1.35 दोनों का। दोनों के दोस्तों यकीन करो कुछ भी मुल नहीं है कि मैं वीडियो बनाता हूँ कि हर किसी का, मगर दोस्तों रेट एक बकरे का कम से कम दूसरी जगह पे होता तो कम से कम 1,10,000 एक बकरे का होता, मगर यहाँ पे तो दोनों 1,35,000 में 2 बकरे मिल रहे हैं, वो भी 10-10, 11-11 महीने के, एक जैसे 2 कापी दोस्तों। देखें माशाल्लाह, एक ही माँ के बच्चे। झालर देखें, खूबसूरत देखें, वजन देखें, अल्लाह ताला ने हुस्न क्या बनाया दोस्तों। दोनों के 1,35,000। तो छोड़ दें एक ही जगह पे। ये देखें दोस्तों, नंबर स्क्रीन पे लिखा होगा, दोनों के लिए रब्ता करें दोस्तों। जिस दोस्त को चाहिए देर मत करें, 1,35,000 में। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, VIP जोड़ा 2025 की कुर्बानी। ये भी दोस्तों दोनों एक जैसे खस्सी बकरे। ये दांतों में खीरे रज़ाक भाई? दोनों खीरे, वो भी डबल हड्डी में दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह देखें दोस्तों, घर के पले हुए लग रहे हैं, जैसे घर के पले हुए जानवर होते हैं ना, भागते हैं इधर उधर, बिल्कुल से वही चीज़ है दोस्तों। अच्छा, ये 8-8 महीने के। डिमांड क्या है दोनों के देने वाले? इंशाल्लाह ऐसे ही दूंगा 85,000 दोनों के। दोनों भाई दोनों के 85,000। यकीन करो दोस्तों, छोटे बकरे नहीं है, बड़े बकरे हैं। अभी भी तकरीबन इनमें बहुत गोश्त है माशाल्लाह दोस्तों, जिंदा वजन भी तकरीबन बहुत है इनका। तो ये है कि दोनों के 85,000 कुछ भी नहीं है। जिनको भी अल्लाह ताला ने दिया है, जिनके फार्म हैं, अगर किसी के पास पलाई पे छोड़ना चाह रहे हैं तो दोनों के 85,000 कुछ भी नहीं है दोस्तों। अभी 4-5 महीने रह गए हैं और महीने का हिसाब लगा लो, कुछ भी नहीं होगा इंशाल्लाह तैयार चीज़ मिल रही है। बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों, दोनों के 85,000। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए भी जल्द से जल्द रब्ता करें दोस्तों। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या, उनका भी दीदार कराते हैं। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह आज तो खस्सी बकरों की लाइन लग गई है। दूसरा 2025 का जोड़ा आ गया है। ये दोनों खस्सी आंडू है? जी, एक आंडू एक खस्सी है। वाला खस्सी, ये वाला खस्सी है दोस्तों, ये वाला आंडू है माशाल्लाह दोस्तों। VIP जोड़ा आया है 2025 की कुर्बानी के लिए। कितने कितने महीने को गरीब भाई? ये तकरीबन वो वाला बड़ा वाला जो 9 महीने का, 10 महीने का, ये भी 9 महीने का माशाल्लाह। कितने का जोड़ा पड़ेगा? दोनों जोड़ा पड़ेगा 85,000। 85,000 माशाल्लाह दोस्तों। जोड़ा 85,000 का किसी दोस्त को चाहिए तो इनके लिए भी रब्ता करें। अच्छा, ये वाइट वाला 42 का पड़ेगा? ये 42 का पड़ेगा। वो 45 का पड़ेगा। ये कि ये लाल वाला 45 का पड़ेगा और ये वाला 42 का पड़ेगा दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए जोड़ा 85,000 में। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, वो भी देखते हैं। आज तो मेले लगा दिए रज़ाक भाई ने भाई खस्सी बकरों के। ये दोस्तों तो असल बरबरी लाया है रईस भाई माशाल्लाह VIP में, वो भी खस्सी में। आंडू में तो हर कोई लाता है, मगर खस्सी में बच्चा ले आया है। कितने महीने का है रज़ाक भाई? 8 महीने का। 8 महीने का बच्चा। क्या डिमांड देने वाली? 35,000। 35,000 में VIP हिरन जैसे कानों वाला बकरा आया है 2025 की कुर्बानी के लिए। किसी दोस्त को चाहिए सिर्फ और सिर्फ 35,000। 35,000 में जाने दो बकरे को बस। ये देखो कितनी शरारती बच्चा है दोस्तों। ये दोस्तों तो मुंडो का जोड़ा आ गया है VIP कलर में माशाल्लाह, अबलक प्रिंट में। एक पासे में आया टशमे में और एक अबलक में। अच्छा, कितने कितने महीने के? ये 6-6 महीने। 6-6 महीने के। मेरे ख्याल से 2026 में जाएंगे दोस्तों। 2026 के लिए VIP कलेक्शन आया है। दोनों मुंडे बच्चे हैं
जिसके पास अभी 2025 के बच्चे तैयार हैं वो अल्लाह पाक के नाम पे कुर्बानी करके ये तैयार करना 26 के लिए। अच्छा, दोनों का क्या डिमांड देने वाले? 55,000 दोनों के? जी। दोनों के 55,000 दोस्तों माशाल्लाह। दोनों कट्ठे अलग से नहीं देने। अच्छा, दोनों इकट्ठे देना, अलग से नहीं देना है, सिर्फ और सिर्फ 55,000 में जोड़ा है दोस्तों। जरा जान इधर, किसी दोस्त को चाहिए, दोनों मुंडे बच्चे 55,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए भी रब्ता करें। VIP कलेक्शन आया है।